ये गोदरेज का सिंगल डोर फ्रिज है, इसका कंप्रेसर ख़राब हो गया। ये 5 स्टार का फ्रिज है, ये देख सकते हो 5 स्टार गोदरेज। इसका कंप्रेसर चेंज कर दिए, करने के बाद अभी ये सब फिर से ठंडा होना शुरू हो गया, पूरा ठंडा हो रहा है, पूरा आइस जम गया है। ये गोदरेज का कंप्रेसर है जो ख़राब हो चुका है, इसको हमने चेंज कर दिया हूँ, कर गोदरेज की जगह एलजी का कंप्रेसर बैठाया है, अच्छी तरीके से बैठा कर वेल्डिंग कर दिया हूँ। उसके बाद वेकम कर गैस सर्च किया हूँ। ये गैस है R134A, फ्रिज के लिए अच्छा गैस है गोदरेज।